जब बच्चे की खांसी से उसकी नींद टूटती है तो माँ की भी आंखें भर आती हैं। और जब इस सीक्रेट आयुर्वेद का साथ हो तो हर परेशानी दूर हो सकती है। इसके लिए एक बर्तन में 2 पिपली लेकर उसे धीमी आंच पर हल्का भून ले। इसे पीस कर पाउडर बना ले। अब इसमें मिलाएं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, चुटकी भर काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा शहद। इसे अच्छे से मिक्स करें और बच्चों को खिलाएं। ये छोटा सा नुस्खा न सिर्फ सर्दी खांसी को जड़ से खत्म करेगा बल्कि बच्चों को आरामदायक नींद भी देगा, क्योंकि माँ की ममता और आयुर्वेद की शक्ति से बड़ी कोई दवा नहीं। और आपका परिवार हमारे लिए भी खास है, इसलिए इस वीडियो को शेयर कर देना सभी के पास।